इब्तदा है रब्बुल जलील के बरकत नाम से जो दोनों को भेज जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आपको मेरे चैनल टेक मेंटोर के प्लेटफॉर्म से अस्सलाम वालेकुम। तो आज की जो वीडियो है वो इन्फिनिक्स के न्यू मॉडल हॉट 10 की अनबॉक्सिंग पर है। हाँ जी, इन्फिनिक्स हॉट 10 पाकिस्तान में लॉन्च हो चुका हुआ है और अवेलेबल है। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे सेट में क्या क्या स्पेसिफिकेशन है और सेट में कितनी पावर है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन मेरे भाई ने तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको आने वाले नई वीडियो बर वक्त मिल सके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। हॉट इन्फिनिक्स 4GB 64GB में ये वेरिएंट है। इसके अलावा इसमें 6GB 64GB में भी है। तो 4GB 64GB के साथ है, इसकी प्राइस 20,000 रुपये है और 6GB 64GB की जो प्राइस है वो है 23,000 रुपये। इस डिवाइस की खास बात यह है कि इसके अंदर हेलोई G70 इसमें यूज हुआ प्रोसेसर और ये लिखा हुआ है टेकिंग गेम टू नेक्स्ट लेवल। तो ये बहुत ज़बरदस्त मोबाइल बनाया है। गेम की जो लोग शौकीन है, इन्फिनिक्स ने शुरू से ही कैमरे के हिसाब से मोबाइल को टॉप पर रखा है। लेकिन इससे पहले एक वेरिएंट आया था नोट 7 इन्फिनिक्स, वो भी गेमिंग की डिवाइसेस थी और इसके बाद अब हॉट 10 आया है, इसको भी गेमिंग के हिसाब से इसको बड़ा पावरफुल बनाया गया है। तो इन्फिनिक्स ऐसा ऐसा गेम वाले कस्टमर को भी अपनी तरफ खींच रहा है। तो अब हम सेट को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर जो है अब क्या क्या फंक्शंस हैं। तो सेट हो गया अनबॉक्स और मोबाइल की होगी भैया रुनुमाई। ये है जी हमारा हॉट 10 जो बहुत ही पावरफुल है। तो मैं मोबाइल को ऑन कर लेता हूँ। जब तक मोबाइल ऑन होता है हम देख लेते हैं कि डब्बे में क्या क्या है। डब्बे के अंदर इसका प्रोटेक्टर निकल आया है बड़ा ज़बरदस्त। बाकी इसके अंदर इसके डॉक्यूमेंट्स हैं और ये वारंटी कार्ड है। और इसके अलावा हम देखते हैं कि डब्बे में और क्या कुछ है। तो इसमें एक चार्जर है जो आई थिंक फास्ट चार्जर नहीं है, 10 वाट का चार्जर है और इसकी चार्जिंग केबल है। और इसके अलावा इसके अंदर सिलिकॉन का इसका बैक पाउच है जो काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो ये चीज़ें होगी इधर। अब मैं सेट को सेटअप कर लेता हूँ। ये ले जी, ये सेट हमारा हो गया ऑन और इसकी जो स्क्रीन है बड़ी ज़बरदस्त है। बेसिकली इसकी IPS LCD है लेकिन इतनी ज़बरदस्त है। आई थिंक डोंट नो कि कैमरा इसको इसकी रियलिटी को कैच कर रहा है कि नहीं कर रहा, लेकिन स्क्रीन बहुत ज़बरदस्त है। IPS होने के बावजूद ऐसा लग रहा है जैसे ये सुपर एमोलेड मोबाइल बड़ा खूबसूरत है। इसकी राइट साइड के ऊपर इसका ऑन ऑफ स्विच है और साथ इसकी वॉल्यूम्स की दी हुई हैं और रियर साइड पर इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है जो आपका पूरी आपकी फिंगर्स पर प्लेस होती है। और लेफ्ट साइड के ऊपर इसकी अपना सिम ट्रे दी हुई है। मैं ज़रा सिम ट्रे को ज़रा बाहर निकालूँ कि ये है कैसी। तो ज़बरदस्त फुल ऑप्शन के साथ आपकी सिम ट्रे है। इसमें आप 2 सिमें लगा सकते हैं, साथ इसमें आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं। अगर आपको 64GB रोम कम लगती है तो इसके साथ आप मेमोरी कार्ड लगाकर इसको आप एक्सटेंड कर सकते हैं। अब हम सेट की तरफ आ जाते हैं और सेट की आउटलुक बड़ी ज़बरदस्त है। इसकी स्क्रीन की साइज़ की बात करूँ तो इसमें 6.78 इसकी साइज़ है और इससे पहले जो स्पार्क लॉन्च हुआ था टेक्नो का उसकी 6.8 थी। तो दोनों का साइज़ सेम है क्योंकि दोनों के अंदर प्रोसेसर भी सेम यूज़ हुए हैं। G70 दोनों ही गेमिंग डिवाइसेस हैं, लेकिन आउटलुक के हिसाब से हॉट 10 बहुत बाहर है। बाकी हम मोबाइल के बॉटम की तरफ देखते हैं तो इसमें ID जैक मौजूद है, साथ इसमें माइक का ऑप्शन भी है और चार्जिंग स्लॉट मौजूद है और साथ स्पीकर ग्रिल है। तो सेट बेसिकली काफ़ी खूबसूरत बनाया है। हाइट की बात करूँ तो 1.7 मिलीमीटर इसकी हाइट है और 77.3 मिलीमीटर इसकी जो विड्थ है और जो थिकनेस है वो 8.9 मिलीमीटर है। तो सेट को अगर कंपैरिजन करें स्पार्क 6 के साथ उससे थोड़ा सा स्लिम है। स्पार्क 6 के अंदर जो है वो 5300 मिलीमीटर बैटरी इसका थोड़ा सा मोटा है, इसके अंदर 5000 मिलीमीटर बैटरी है, थोड़ा सा थिन है लेकिन फिर भी है। लेकिन अगर वेट के हवाले से देखा जाए तो मोबाइल ठीक है, इतना वेटेड नहीं है। 195 ग्राम इसका वजन है क्योंकि बैटरी तो 5000 मिलीएम्पियर है तो, लेकिन उस बावजूद सेट लाइट वेट है इतना। इसके कैमरा साइड की तरफ तो इसमें क्वाड कोर कैमरा सेटअप यूज किया है। जो मेन कैमरा 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा यूज किया है। इसका इसमें 2 सेंसर यूज किए गए हैं, एक मैक्रो सेंसर है और दूसरा जो है आपका डेप्थ सेंसर है। तो दोनों 2 मेगापिक्सल के हैं और एक जो चौथा कैमरा है वो एक लाइट सेंसर है, लो लाइट सेंसर है। और जब आप नाइट में इसकी शूटिंग करेंगे तो आपको बड़ा ज़बरदस्त इसमें मज़ा आएगा नाइट मोड के अंदर।
और अब मैं बात करता हूँ उसके फ्रंट कैमरे की। जो साइड पंच है ये 8 मेगापिक्सल का कैमरा है और बड़ा ज़बरदस्त है। इसका जो मैक्रो कैमरा है वो मैंने तस्वीर खींची है, देखें काफ़ी जो है ना इसमें डिटेल आई है, काफ़ी करीब तस्वीर बनाई है, बड़ी ज़बरदस्त है। और इसके अलावा मैं इसका जो फ्रंट कैमरा है वो देखूँ तो वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो आप उसको जूम करके देख सकते हैं, काफ़ी इसमें अच्छा है 8 मेगापिक्सल के हिसाब से। इसके प्रोसेसर के हवाले से बात करूँ जो पहले बता चुका हूँ, इसमें G70 हेलोई का प्रोसेसर यूज़ हुआ है। बेसिकली पावरफुल प्रोसेसर है, 12 नैनो टेक्नोलॉजी पर बेस है और ये प्रोसेसर असल में गेमिंग प्रोसेसर है। इसका GPU यूज़ हुआ है वो G52 है जो काफ़ी पावरफुल है। यही प्रोसेसर सेम इन्फिनिक्स ने यूज़ किया था नोट 7 के अंदर, उसको गेमिंग डिवाइस कहा गया था, इसको भी गेमिंग डिवाइस कहा जाता है। तो जो लोग गेम खेलेंगे उसके लिए उनके लिए बड़ा ज़बरदस्त डिवाइस है और साथ ही कैमरा भी बड़ा ज़बरदस्त है। एटलीस्ट इसमें 5000 mAh बैटरी पहले बता चुका हूँ, 10 वाट का चार्जर है। तो अगर चार्जर को थोड़ा सा बढ़ा देते तो जाकर बैटरी जल्दी चार्ज हो जाती है, लेकिन बहरहाल 5000 mAh बैटरी जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं है। तो आपका सारा दिन मज़े में गुजर जाएगा। तो रात को लगा के सो जाएं, सुबह फिर बैटरी फुल और सारा दिन आपको फिर मज़े आएंगे। हाँ जी, ये थी हॉट 10 की अनबॉक्सिंग, आपको बहुत पसंद आई होगी और सेट भी आउट क्लास है। जो लोग गेम खेलेंगे शौकीन उनके लिए बड़ा ज़बरदस्त है। तो इससे पहले स्पार 6 आया था और अब हॉट 10 आया है। दोनों जो डिवाइसेस हैं वो गेमिंग के हिसाब से बहुत सुपर हिट हैं। तो हॉट 9 जो इन्फिनिक्स का है इसमें आपको कैमरे का बड़ा एज है, कैमरे बहुत अच्छे हैं और साथ ही 5000 mAh बैटरी है, बहुत ज़बरदस्त है। और ये वेरिएंट जो 4GB 128GB के साथ 20,000 का है, बहुत अच्छी प्राइस है। लेकिन आप परेशान ना हो, अगर आपको ये प्राइस ज़्यादा लगती है तो नीचे पट्टी चल रही है अकबर मोबाइल शॉप की, तो वहाँ जाके आप इस वीडियो का हवाला देंगे तो आपको ये सेट इससे भी सस्ता और बहुत सस्ता मिल जाएगा, काफ़ी आपको कंसेशन मिल जाएगी। और क्या देख रहे हैं, मोबाइल उठाएं, नंबर डायल करें, अपना बुक करवाएं आप। उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, इस मोबाइल की अनबॉक्सिंग। तो वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी नई नई वीडियो बर वक्त मिल सके। तो अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।